नमस्कार मी दिनेश मुदोळकर माझा महाराष्ट्र लाईव्हच्या विशेष बातमीपत्रात आपलं स्वागत आता बातमीपत्र विस्ताराने नवी आबादी परिसरातील मूलभूत समस्या सोडविणार नगरसेवक फिरोज यांचे आश्वासन नांदेड जिल्ह्याचे पालकमंत्री अर्जुन खोतकर यांचा सन्मान चिन्ह देऊन दैनिक पुकारचे संपादक तथा माझा महाराष्ट्र लाईव्हचे संचालक शेख याय यांनी सत्कार केला नांदेडकरांना पाणी कमी पडू देणार नाही आमदार हेमंत पाटील यांचे आश्वासन नांदेड शहरातील नवी आबादी मगदूम नगर आदी भागात पाणी ड्रेनेज रस्ते आदीचे प्रश्न सोडविण्याचा प्रयत्न सुरू आहे यासाठी माजी मुख्यमंत्री अशोकराव चव्हाण यांच्या निधीतून हे कार्य करण्यात येत आहे तर आमदार डी पी सावंत यांचाही पाठपुरावा सुरू आहे आगामी काळात पाणी रस्ते वीज आदी कुठल्याही मूलभूत सुविधापासून नवी आबादी परिसरातील नागरिक वंचित राहणार नाही असे आश्वासन नगरसेवक फेरोज खान यांनी दिले आहे परेशानी है बोले तो पानी की इतनी परेशानी है कि यहाँ पानी पहले तो एक दो चार दिन में एक बार छोड़ रहा अच्छा। प्रेशर बहुत कम है इधर लाइन पूरी चौकअप हो गई है पानी की तो अब ड्रेनेज लेन का कैसा है बोल बोल के थक गई नगर पालिका को जाते हैं चार आठ दिन में चलो चलो बोले तो आठ दिन पंद्रह दिन पीछे लगना पड़ता है एक बार आगे साफ कर रहे हो लेकिन लाइन कैसा है एक छोटी लाइन होने की वजह से चौकअप बार बार हो जा रही है यानी चार दिन में पाँच दिन में चौकअप हो जा रही है तो आप ये बारे में तो हम ऐसा सोच लिए कि भाई इलेक्शन पीरियड जब भी आएगा तो ऐसा बहुत सारों को हमने जो है सो कॉपरेट करके मेहनत करके जो लेके आए और लेके आने के बाद रीजन देख रहे हैं क्या कर रहे ईद का रोड बनाया अभी जी बड़ा रोड जिसके बाजू का की गली का 25 नंबर का एक रोड बनाए जी अभी पानी पाइप लाइन जी और ड्रेनेज लाइन की मंजूरी दी गई दे कमिश्नर की साइन बाकी है जी इंशाल्लाह चार आठ दिन के अंदर ये दोनों काम होंगे पंद्रह से सत्रह लाख रुपए का काम है वो अलग से डीपी साहब को अमर साहब को बोल के लिए है नगर सेवक की जो निधि मिलती जी। अभी वो निधि मार्च के बाद बोले तो उसको टेम है भी। वो भी मिलेंगी तो अलहमदिल्ला उसका भी काम दस से तो पंद्रह लाख रुपए का होगा प्रॉब्लम अच्छा। हाँ। का कैसा है वो वार्ड में निधि हर वार्ड वार्ड का ये है अच्छा में काम रहते करोड़ के निधि मिलती दस लाख रूपए फिर अच्छा। भी हम लड़ झगड़ के बोल जी के, जी के अच्छा। अभी मस्जिद का रोड है मस्जिद के रोड में तीन ऐसी चार लाख रुपए कम पड़ गए थे अमर आपको बोले तो अमर साहब ने उनकी निधि दी एक गड्डी दादी टूटे ली थी पच्चीस नंबर उसके बारे में बताए तो डीपी साहब ने निधि दी अच्छा जी जी दो रोड में उन्होंने प्रॉब्लम साल्व करे फिर उनको बुलाया यहाँ पे मन ले गया हालात बताए क्या क्या चीज का प्रॉब्लम है प्रश्न कौन सी चीज का है सबसे पहला पहला है पानी प्रॉब्लम हमारा जी जो पड़े पड़े वन से साफ ऐसी रोके वाली है इधर होटल तक आगे तक अच्छा, लेने का हमारा और जो गलियों में पानी नहीं पहुँचता वो गलियों में पानी अच्छा, पाइप लाने लाइन पहुँचा के पानी वहाँ आने का काम हम बहुत जल्द चालू करने वाले है पुनः भेट नमस्कार